वेलकम टू द Z कंप्यूटर्स। आज हम देखेंगे HP का ये लैपटॉप है। इसमें अपग्रेड कर रहे हैं हम एक SSD NVMe M.2। ठीक है, ये 128 है, इसको अपग्रेड करना है इस लैपटॉप में। ये खुल गया है, ये आपकी बैटरी है, रिप्लेस कर सकते हो। यहाँ पर आपका हार्ड डिस्क का ऑप्शन है। अब हम लगाएंगे NVMe ज़ेब्रास की, ये यहाँ पर लगती है। इसको लगाने के लिए आपको सिंपली इसके खांचे में इसको इंस्टॉल करना है। ये यहाँ पर लग गई। अब यहाँ पर एक बोल्ट है, आपको ये बोल्ट खोल के उसे लगाना होगा। यहाँ पर आप पेज खोल लोगे, उसके बाद इसको ऐसे लगाना है। यहाँ पर लगाने के बाद यहाँ पर आपको पेज को दोबारा से कस देना है। पैक करके विंडो चढ़ानी रहेगी।